अरे मेरी बॉल ये तो कार के नीचे फंस गई। अरे यार वो बच्चा तो कार के नीचे है और वो आंटी भी कार चलाने वाली है। ऐसे तो वो बच्चा मर जाएगा। अब मुझे ही उस बच्चे को बचाना होगा। चलो फटाफट से चिंटू को स्कूल से लेकर आती हूँ। ये मेरी गाड़ी स्टार्ट। अरे आंटी रुको, आपकी गाड़ी के नीचे बच्चा है। अरे ये कुत्ता कहीं पागल तो नहीं हो गया? अभी बताती हूँ इसको। कुत्ते के पिल्ले तुम मुझ पर भौंकेगा। चल भाग यहाँ से। और तेरी वीडियो को कोई लाइक नहीं करेगा। अरे बाप रे, ये बच्चा मेरी कार के नीचे क्या कर रहा है? अरे बच्चे चलो हटो मेरी कार के आगे से। अरे थैंक यू सो मच टॉमी, आपको सिर झुकाकर प्रणाम जो आपने मेरी जान बचाई। दोस्तों मेरी मेहनत के लिए वीडियो लाइक करके कमेंट